नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे किचन में, पिंकीज किचन में। तो आज आप लोगों के लिए मैं एक ऐसी सिरप या दवाई लेके आई हूँ जो कि आपके घर में किसी भी बच्चे या बुजुर्ग या कोई भी बड़े छोटों को अगर बहुत ही ज़बरदस्त सर्दी, खांसी, जुकाम, कोई भी चीज़ से यदि आप जूझ रहे हैं तो अगर आप इस सिरप को बना करके पी लेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी उन चीज़ों से छुटकारा मिल जाएगा और बहुत ही सही हो जाएंगे बिना किसी दवाई के या बिना किसी और भी चीज़ों के। बस इस सिरप को आप बना करके पी लें और फिर देखिए कि कितना असर आपको करता है। तो चलिए फिर इसको शुरू करते हैं। तो इसके लिए जो हमें सामग्री चाहिए, ये तुलसी के पत्ते थोड़े से ज़्यादा मैंने लिए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, इतने तुलसी के पत्ते हैं, इससे कोई ख़राबी तो होगी नहीं, तो आप जितने चाहें उतने डाल सकते हैं। हाँ, बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पर इतना ठीक है। और यहाँ पर मैंने लिया है कच्चा हल्दी अगर आपको मिलता है तो ठीक है, और नहीं तो आप घर में जो ड्राई हल्दी यूज करते हैं सब्जी वगैरह में, वो भी डाल सकते हैं, आधी चम्मच। और यहाँ पर मैंने लिया है अदरक। तो इन दोनों को तो कूट लेंगे थोड़ा सा हम मुसल में। ये रहा काली मिर्च का पाउडर, काली मिर्च साबुत यदि हो तो उसे भी ऐसे ही दरदरा कूट लें। ये है लौंग, 5 लौंग है यहाँ पे, 3 आप 5 से 6 लौंग डाल सकते हैं, और इसे वैसे ही साबुत ही डाल दें। और ये थोड़ा सा काला नमक, अगर आपके पास काला नमक नहीं हो तो एक नमक आता है जो कि आयोडीन वाला नमक होता है, काफ़ी हार्ड सा होता है, गोल गोल, उसको भी आप पीस के डाल सकते हैं। और अगर नहीं तो फिर आप जो यूज़ करते हैं घर में वही नमक यूज़ करें। तो ये सब कुछ है और इसका अब हम बनाएंगे। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने एक खाली पैन लिया है। तो खाली पैन में हम 2 कप पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैं 2 कप पानी डाल रही हूँ, और इस पानी में हम ये सारी चीज़ें डाल देंगे और इसे तब तक उबालेंगे जब तक कि ये हाफ हो जाएगा, जैसे कि 1 कप रह जाएगा, तब तक हम इसको उबालते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसको उबालने का काम। तो सबसे पहले मैं इसमें तुलसी के पत्ते डाल दूंगी, नमक सबसे लास्ट में डालूंगी, और ये लौंग डाल दिया मैंने, ये काली मिर्च का पाउडर डाल दिया, और इन दोनों को थोड़ा सा कूटेंगे फिर हम इसे डालेंगे। तो चलिए इसे कूट लेते हैं। तो पहले मैं अदरक कूट लेती हूँ। बस इसे मोटा मोटा ही कूटना है और इसे डाल देंगे पानी के अंदर। और ये हल्दी हमारी है, जिसे इसको भी पीस लिया हमने, तो इसे भी हम डाल देंगे। तो मैं फिर से आपको बता दूं, अगर आपके पास ये हल्दी नहीं हो तो आप सूखी जो घर में यूज़ करते हैं हल्दी, जो कि सब्जी वगैरह में डालते हैं, वही हल्दी आप उसमें डाल दें। तो इसे पहले हम उबाल लेंगे, जब ये आधा पानी रह जाएगा फिर हम नमक डालेंगे। तो अब हमने स्टोव को ऑन कर दिया, गैस को, और ये इस पानी को हमने चढ़ा दिया। अब ये थोड़ा थोड़ा सा गर्म होने लगेगा, और जब ये उबलते उबलते आधी रह जाए तब हम इसे गैस को बंद कर देंगे और फिर इस पानी को हम छान लेंगे। तो पहले हम इसे उबाल लेते हैं, और इसे हम थोड़ा सा मीडियम पे ही इसको उबालेंगे, क्योंकि ज़्यादा आंच पे आप उबालेंगे तो पानी जलता रहेगा बहुत जल्दी, और उसमें वो बात नहीं आ पाएगी जो हमें चाहिए। तो इसलिए इसे थोड़ा सा मीडियम आंच पे ही हम उबालेंगे। तो अब ये पानी काफ़ी जल चुका है, थोड़ा सा और जलाना है, उसके बाद बस इसको छान लेंगे। थोड़ी देर और इसको जलाना है। तब ये काढ़ा तैयार हो चुका है। अब इसमें हम नमक डाल देते हैं,
और आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी कम हो गया है, शायद हाफ से भी कम हो गया है। तो इसे हम अब गैस को बंद कर देते हैं। तो अब हमारा ये काढ़ा तैयार हो गया, तो इसे अब हम छान लेते हैं कप में। तो देखिए ये इतना काढ़ा तैयार हुआ है। तो अब दोस्तों इसको पीना कैसे है वो मैं आपको बताती हूँ। इसका पीने का सबसे बढ़िया समय है जब रात को आप सो रहे हो और बच्चे को बहुत तेज़ खांसी हो रही हो, तो उसे ये पिलाएं और रात में उसे चादर से ढक के फिर उसे सोने के लिए बोल दें या सुला दें, तो जिससे कि उसको बाहर की जो हवा है वो नहीं लगनी चाहिए। नहीं तो आपका अंदर यदि गर्म आप दे रहे हैं और ऊपर से ठंडी हवा लगेगी तो हो सकता है नुकसान हो जाए। तो जब आप इसको काढ़ा को पिलाएं तो इसे पिलाने के बाद ज़रूर बच्चे को या बड़े को जो भी है वो चादर ओढ़ लें या कोई भी हल्की सी कोई चीज़ गर्म हो उससे अपना सिर ढक लें, तब इसको पी के और फिर सो जाएं। सबसे बढ़िया समय यही है कि रात को जब खाना खा लें, खाना खाने के 1 घंटे के बाद इसे पिएं। यदि आप खाना खाने के तुरंत पियोगे तो हो सकता है आपको थोड़ी सी उल्टी या वोमिटिंग की तरह लगे, इसीलिए 1 घंटे के बाद ही इस लिक्विड को पिएं। ये जो सिरप है उसे आप बिल्कुल 1-1.5 घंटे के बाद ही पिएं तो सही रहेगा, सबसे उत्तम समय रहेगा। तो दोस्तों अगर बच्चा नहीं पीना चाह रहा हो ये काढ़ा, तो आप इसमें 1 चम्मच शहद भी मिला सकते हैं, पर शहद कभी भी इतने गर्म में ना डालें। थोड़ा ठंडा जब हो जाए फिर इसमें शहद डालें तो आप उसे पिला सकते हैं। वैसे इसमें शहद इतना नहीं डाला जाता है तो इसलिए ना भी डालेंगे तो चलेगा। लेकिन अगर बच्चा नहीं पीना चाहता, उसे मीठा पसंद है, तो इसे पहले ठंडा करें सिरप को और फिर इसमें 1 चम्मच शहद डाल लें और फिर उसे पिला दें। और वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।